हेलो दोस्तों, नमस्कार। इसको क्या हुआ है, ये देखिए आउट है पड़ा है, इसमें ब्लड आ रहा है। ये ब्लड आ रहा है 2 दिन से। पशु ने कहा कि जब से ब्लड कर रही है तो दूध बहुत कम पी रही है, बहुत परेशान है। भैंसिया हमको देख के डर के मारे मुंह बा रही है। भैंसिया हाउ भैंसिया। ये भैंस है, इसी की बच्चा है। अच्छा, तो हमने आया, इसका टेम्परेचर चेक किया, इसमें हमने फीवर भी पाया। फीवर हमने इसमें पाया 105। हाई टेम्परेचर इसमें पाया फीवर हमने। इसका हमने ट्रीटमेंट किया, इसमें हम दवा दिए और साथ ही साथ इसका हम डिवर्मर भी कराएं। पशु ने कहा कि ये बच्चा हमेशा 2 दिन से सुस्त रहता है, ये दूध पीने के लिए जाता ही नहीं है, अगर लेके जाते हैं तो पीता नहीं है। तो हमने इसको इंजेक्शन दिए। डर के मारे मुंह बा रही भैंस है। है, इसी की बच्चा है, ये डर से मुंह आ रही है क्योंकि हमने इसका ट्रीटमेंट किया था। इसको एफएमडी बीमारी हो गई थी। देखिए इसका हम टेम्परेचर ले रहे हैं। टेम्परेचर लेने के बाद हमने ट्रीटमेंट किया। ट्रीटमेंट करने के बाद देखिए तुरंत दूध पीने लगी। डर से मुँह आ रही है, दूध को तुरंत पीने लगी। पशु मालिक बहुत खुश हुए। पशु मालिक ने बोला कि 3 टाइम से दूध नहीं पी रही थी, भैंस भी नहीं लग रही थी, बहुत समस्या हो रहा था। तो हमने इसका ट्रीटमेंट करने के बाद तुरंत 5 मिनट बाद हमने देखिए उसको भैंस को दुहवाया। दुहवाने के बाद देखिए ये बच्चा दूध पी रही है, बिल्कुल स्वस्थ है, किसी प्रकार दिक्कत नहीं है। इसमें हम कल उसका फिर ट्रीटमेंट करेंगे, इतने सही हो जाएगी। आप लोगों से रिक्वेस्ट है, मेरे वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें ताकि और अच्छे से हम वीडियो को बना सकें। थैंक यू, धन्यवाद, नमस्कार।